मुंबई महानगरीय क्षेत्र में प्राचीन काल की 200 से अधिक गुफाएं हैं। आज हमने इस क्षेत्र के इतिहास पर कुछ प्रकाश डाला है। बौद्ध और हिंदू गुफाएं प्रमुख है संख्या की दृष्टि से इस क्षेत्र में बड़ी संख्याओं में बौद्ध गुफाएं हैं, लेकिन शैव गुफाएं भी इस क्षेत्र की प्राचीन कला और वास्तुकला के उत्कृष्ट कृति है प्राचीन काल में इस क्षेत्र को अपरांत के नाम से जाना जाता था यह एक आर्थिक रूप से विकसित क्षेत्र था जिसके भीतर कई वाणिज्यिक केंद्र थे सोपारा कल्याण एलिफेंटा चौल और थाने इनमें से कुछ बंदरगाह शहर हैं, जो बाद के समय में यहाँ समृद्धि लाए पुरातात्विक शास्त्रीय द्वारा समर्थित प्राचीन साहित्य में इस क्षेत्र के विभिन्न वाणिज्य केंद्रों पर चर्चा की गई है कला, कालानुक्रमिक रूप से इन गुफाओं को तीन चरणों में विभाजित किया जा सकता है चरण एक दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से चौथी शताब्दी सीई शास्त्रीय चरण पांचवी शताब्दी सीई से ग्यारहवीं शताब्दी सी पतन ग्यारहवीं शताब्दी ईस्वी से पंद्रहवीं शताब्दी ईस्वी तक चरण एक मुख्य रूप से सात वाहन वर्चस्व के तहत क्षेत्र को संदर्भित करता है चरण दो त्रिकुटक प्रमुख था और चरण तीन उस अवधि को संदर्भित करता है जब यह क्षेत्र पहले राष्ट्रकूट साम्राज्य और फिर शिलाहारों के अधीन था हालांकि पहले भी तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में यह क्षेत्र राजाओं के अधीन था जिन्होंने इस क्षेत्र में शहरीकरण का उद्देश्य पूर्ण विस्तार किया इस क्षेत्र पर शासन करने वाले पहले राजा शायद राजा अशोक थे उनके दो शिलालेखों के अंश शिला और नौ सोपारा से प्राप्त हुए हैं। यहाँ हमें मस्की जैसे स्थलों से महापाषाण संस्कृति के कुछ अवशेष भी मिले हैं इस क्षेत्र के प्रारंभिक राजनीतिक इतिहास के बारे में बहुत कम जानकारी है खासकर मौर्यों के पतन के बाद शायद इस क्षेत्र पर स्थानीय सरदारों या छोटे राजाओं का शासन था हम साहित्य के माध्यम से कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं जैसे अवदान कहानियों और बात के काल के कथा सरिता सागर से संदर्भ सात वाहनों के तहत कई प्रमुख राजा थे जो काफी शक्तिशाली थे और उनकी पहचान मुख्य रूप से दक्कन और कोंकण क्षेत्रों में पाए जाने वाले सिक्कात्मक साक्ष्य की मदद से की गई है मुंबई में कई स्थलों पर पाए गए माइक्रोलिथ के रूप में पुरातात्विक साक्ष्य सिंध क्षेत्र के साथ एक शैलीगत समानता का सुझाव देते हैं। ये तारीख पांचवी से दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व की है हालांकि इस क्षेत्र पर शुरुआती सातवाहन शासन के लिए कोई स्पष्ट सबूत नहीं है यह माना जा सकता है कि वे आसपास के क्षेत्रों पर शासन कर रहे थे क्योंकि सभी शुरुआती सातवाहन शिला पड़ोसी देशों से है नासिक शहर और नाने घाट जैसी गुफाओं यहाँ से गुजरती है कन्हेरी कोंडीवेट कोंडाने और अंबी वाली गुफाओं में प्राचीन शिला लेख है अधिकांश अभिलेख कन्हेरी की गुफाओं से प्राप्त हुए हैं। जोगेश्वरी के बाद के कुछ शिलालेखों और मंडेश पेशवर के आधुनिक काल के शिलालेखों में से एक का उल्लेख किया गया है कन्हेरी शिलालेख क्षेत्र के प्राचीन राजनीतिक इतिहास के पुनर्निर्माण का एकमात्र स्रोत है राजनीतिक शक्तियों का उल्लेख करने वाले कानेरी का सबसे पहला अभिलेखीय साक्ष्य सातवाहन काल के उत्तराद का है यहाँ हमें सातवाहन और बाद के सातवाहन राजाओं और राजनीतिक प्रमुख का जिक्र करते हुए निम्नलिखित शिलालेख मिलते हैं वरिष्ठ बुद्ध सातकर्णी गुफा संख्या पांच का जिक्र करते हुए शिलालेख दो शिलालेख यज्ञ सातकर्णी गुफा संख्या तीन का जिक्र करते हुए शिलालेख में महरिपुत्र शक्सेन गुफा संख्या चौहत्तर का उल्लेख है शिलालेख में चुतकुलानंद सातकर्णी गुफा संख्या छियासठ का उल्लेख है महर्षि एस गुफा संख्या छियासठ का जिक्र करते हुए शिलालेख का की एस का उल्लेख करते हैं गुफा संख्या पचास छियासठ और अट्ठानवे कन्हेरी के एक शिलालेख में एक रानी के मंत्री ने जिन्होंने गुफा संख्या 5 में एक पानी की टंकी दान की थी वरिष्ठ पुत्र सातकर्णी के नाम का उल्लेख है यह है वाहनों और पश्चिमी के बीच संबंधों को दर्ज करता है लेकिन किसी भी राजा के शासनकाल के वर्षों का उल्लेख नहीं करता है यह भी संभव है कि इस तालाब का विकास मुख्य चैत्य से पहले हुआ हो गुफा संख्या तीन और 21 में शिलालेख साइट पर एक राजा यज्ञ शतकर्णी का नाम देते हैं गुफा संख्या 3 के शिलालेख में संभवतः उनके शासन वर्ष का उल्लेख करने वाला भाग दुर्भाग्य से गायब है यह नाम को गोटामा के रूप में दर्ज करता है जो उनके मेट्रोनमिक के प्रारंभिक भाग को इंगित करता है अर्थात गौतम पुत्र हम प्राचीन सातवाहन राजाओं के इतिहास में दो गौतमी पुत्रों के बारे में जानते हैं गौतम पुत्र सातकर्णी जिनके शिलालेख नासिक और कारला गुफाओं और गौतम पुत्र यज्ञ सातकर्णी में है शैलीगत रूप से नासिक और कारला और कन्हेरी में कला के बीच बहुत अंतर है इसलिए यह राजा संभवतः यज्ञ शातकर्णी थे हालांकि चैत्य हॉल में संस्तम्भ की राजधानियों पर मूर्तियां दूसरी शताब्दी ईसा के मध्य की तारीख का संकेत देती हैं गुफा संख्या 21 में एक अन्य शिलालेख उसके शासन के 16वें वर्ष का उल्लेख करता है यह भी एक दान अभिलेख है और इसमें एक अपरेणुका द्वारा एक गुफा के उपहार को दर्ज किया गया है उसका नाम भी अभिलेख में एक व्यापारी के रूप में वर्णित है वशिष्ठी पुत्र शातकर्णी ने अपनी राजनीतिक पृष्ठभूमि के कारण शाही परिवार में उच्च स्थान बकरार रखा विभिन्न स्थानों से कला और शीला लेखों में कनेरी में विभिन्न प्रभाव देखे जा सकते हैं। बेशक यह सच है कि इसके पीछे मुख्य कारण व्यापार था लेकिन पूरी प्रक्रिया में राजनीतिक ताकतों ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई होगी यहाँ एक शिलालेख में वर्णित अगला राजा चुटकुलनंद शतकर्णी है जिसका नाम गुफा संख्या में मौजूद है 65 और तेरह उनका नाम के बाद के सात वाहन राजाओं की तरह एक मेट्रोनिक है हम बाद के सात वाहन कालक्रम में उनके सटीक स्थान और मुख्य शाखा के साथ उनके सीधे संबंध को नहीं जानते हैं उन्होंने तीसरी शताब्दी के पूर्वाद में यानी सातवाहन राजवंश के अंत में वनवासी से अपराध एक विशाल क्षेत्र पर शासन किया हो सकता है उनके मालवल्ली स्तंभ शिलालेख चौदह में उन्हें वैजंतीपुर यानी वनवासी के राजा के रूप में उल्लेख किया गया है इन अभिलेखों में उसके शासन के नौवे यानी कन्हेरी और बारहवे वनवासी वर्ष दर्ज किया है वह कम से कम बहुत कम समय के लिए इस क्षेत्र पर शासन करता होगा इसके अलावा हमें गुफा संख्या पैंसठ और अठानवे के शिलालेखों में महारथी और भोजिका के संदर्भ मिलते हैं ये सातवाहन के प्रांतीय अधिकारी हैं अशोक के एक शिलालेख में महारथी शब्द का भी उल्लेख है जो संभवतः प्रांतीय गवर्नरों के लिए इस्तेमाल किया जाता था यद्यपि हमें इन अधिकारियों के सटीक कार्यों को नहीं जानते हैं फिर भी वे प्रशासन में एक उच्च पद पर रहे होंगे इसके अलावा सातवाहन वंश के पतन ने दक्कन और कोंकण क्षेत्रों में राजनीतिक अराजकता पैदा कर दी होगी कोलापुर में कुरा राजा कर्नाटक में महेश एस आदि हालांकि साइट पर एक और संभावत महत्वपूर्ण राजवंश त्रिकुटक के संदर्भ हैं। वे क्षेत्र में सहायतावाहनों के तत्काल उत्तराधिकारी नहीं थे। उसने उत्तरी कोंकण पर शासन किया। चौथी शताब्दी ईस्वी की शुरुआत में और माना जाता है कि उनका अभिरस के साथ राजनीतिक जुड़ाव था। उन्होंने शासक ईश्वरसेन के अभिर युग का उपयोग किया बाद के समय में इस युग को कलचुरी युग के रूप में जाना जाता था त्रिकुटका ने न केवल कोंकण पर बल्कि तापी में प्राचीन लता पर भी शासन किया दरहा सेना ने अपने चार से चौवन ईसवी के चार्टर में अशमेघ यज्ञ करने की घोषणा की हालांकि उनकी सही तारीख अभी भी विवादस्पद है क्योंकि इस राजवंश के राजाओं के एक भी ताम्रपत्र में उनके द्वारा इस्तेमाल किए हुए युग के नाम का उल्लेख नहीं है तीर्तर्क के सिक्कों और अभिलेखीय आकृतियों में भी शतर्पों के समान समानताएं हैं। इस राजवंश के नाम का उल्लेख करने वाली एक तांबे की प्लेट कन्हेरी से प्राप्त हुई है और वर्ष को 245 के रूप में देती है। डॉक्टर शोभना गोखले जैसे विद्वानों ने सुझाव दिया है कि यह चार और पिचानवे सी है यदि हम इसे शक युग मानते हैं तो यह सी ए का होना चाहिए तीन सौ तेईस e. त्राकुटक राजाओं की वंशावली का पुनर्निर्माण मुद्रा शास्त्रीय और अभिलेखीय आंकड़ों के आधार पर किया जा सकता है इंद्रदत्त दहरसेना ज्ञातवर्ष दो सो चार व्याग्रसेन ज्ञात वर्ष दो सौ अड़तीस दो सौ पैतालीस मध्य सेन ज्ञातवर्ष दो सो विक्रम सेन ज्ञातवर्ष दो लता और आंध्र के साथ एक क्षेत्र के नाम के रूप में अजंता पांचवी शताब्दी सीई में हरिसेना के शिलालेख में त्रिकुटा नाम भी मौजूद है अब इस मामले में हमारे पास शासक के नाम पर कोई संदर्भ नहीं है जिस कन्हेरी स्तूप से हमें उपरयुक्त तांबे की प्लेट मिली है वह भी अवस्था में है। फिर भी स्तूप को कम से कम पांचवी शताब्दी का माना जा सकता है। यहाँ पाई गई ईटे गुफा संख्या सतासी में पाई गई ईटों के समान है जो पांचवी शताब्दी ईस्वी पूर्व की है जो सजावटी रूपांकनों और अभिलेखीय अध्ययनों के शैलीगत अध्ययन पर आधारित है ऐसा प्रतीत होता है कि त्रिकुटक का शासन और शताब्दी इसके अलावा कन्हेरी में कला और प्रतिमा शैली अजंता परंपरा का पालन करती है उदाहरण के लिए कन्हेरी में गुफा संख्या 31 में स्तूप का अजंता के साथ एक शालीगत जुड़ाव है हालांकि कन्हैरी तामपत्र इस क्षेत्र में त्रिकुटक एस की शक्ति की बहाली को साबित करता है जो संभवतः हरिसेना के महान बाकाटक साम्राज्य की मृत्यु के तुरंत बाद और विहाग्रसेन के शासनकाल के दौरान हुआ था त्रिकुटक के लिए अंतिम अभिलेखिए साक्ष्य विक्रमसेन व्याघ्रसेन के पोते 533 ई के एक ताम्र पत्र में है संभवतः इसलिए इस क्षेत्र की बाद में पहले कलचुरी शासक कृष्ण राजा ने कब्जा कर लिया था जिन्होंने किधर में अपनी शक्ति को मजबूत किया था पहले के वाकटक वंश का गण इस तरह ऐसा लगता है कि त्रिकुटका का पालन कचूरी द्वारा किया गया था जिन्होंने यहां से शासन किया था